दोस्तों, कैसे हो आप। आज मेरे पास एक ओनिडा की पीसीबी आई है जो विंडो एसी की है। दोस्तों, इसमें दिक्कत क्या है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने इसको पावर दी तो पावर तो आ गई, इसमें ना डिस्प्ले आई है और ये कुछ ऐसी साउंड दे रहा है।